Hello everyone, welcome to all of you. This is your business studies class. Student, we are learning about chapter number 1. In the previous video, we have learned about the various topic related to industry. Now student, this is your fourth video, and in this video, we have learned about the commerce, the term commerce, and the various types of various parts of commerce. In this video, we have learned about the various part of commerce. Is it clear? Now, student, first of all, we read this diagram. Then after, we will learn each term one by one in this video. First one, in the previous video, we have learned this part. This part related to industry, and now student, we are moving on this part that is related to commerce. But in this video, we will learn the definition of commerce and the definition of meaning of trade and auxiliaries to trade. So first, basically, business is divided into two parts. First one is industry and the second one is commerce. And the commerce part is further divided into two parts. First one is trade and the second one is auxiliaries to trade. Trade is also further divided into two parts, internal trade and external trade. Internal trade further divided into two parts, wholesale trade and retail trade. External trade is divided into further divided into three parts. Import, export, and interport trade. And the auxiliaries to trade is divided into five parts. First one is transportation. The second one is warehousing. Third one is insurance. Fourth one is banking and finance. And the last one is advertising. So student, now we learn these topics one by one in this video. So first of all, commerce. What is commerce? First of all, in the previous video, we have learned about the definition of industry and the various concepts related to industry. So what is industry? It is related to manufacturing or processing of goods. Is it clear? And what is commerce? तो बेसिकली हम यहाँ पे देखेंगे कि कॉमर्स इज नॉट इंक्लूड प्रोसेसिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. इट इंक्लूड्स ट्रेड, दैट इज बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. जो गुड्स जिनके प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज करेंगी, उनको बाय करने का काम, सेल करने का काम इज covered into commerce. So basically, industry is related to conversion of raw material into finished good, and commerce is related to buying and selling of goods. बहुत सारे examples हैं आपके सामने, just like wholesale shop, retail shop in your locality. But it's also an example of कॉमर्स. यदि मैं बात करूं टेक्नोलॉजी बेस्ड, टाइम बहुत एडवांस हो गया है, तो हम ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स की बात करें, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील और भी बहुत सारी साइट्स है. तो बेसिकली क्या करती हैं, प्रोडक्शन नहीं करती हैं ये लोग. ये क्या करते हैं साइट्स या होलसेल शॉप, रिटेलर शॉप्स क्या करते हैं, जो वेरियस मैन्युफैक्चरर्स हैं उनसे गुड्स को क्या करती हैं, कलेक्ट करती हैं. वेरियस मैन्युफैक्चरर्स से गुड्स कलेक्ट करती हैं, कस्टमर को उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग क्या कर देती है, सेल कर देती है. बेसिकली सब वर्क क्यों करती है, फॉर द प्रॉफिट मार्जिन. जो प्रॉफिट मार्जिन उनको रिसीव होता है, वो उस प्रॉफिट मार्जिन के लिए क्या करते हैं, वर्क करते हैं. तो बेसिकली इंडस्ट्री इज रिलेटेड टू कन्वर्जन ऑफ गुड्स एंड कॉमर्स इज रिलेटेड टू द बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स. इज इट क्लियर? तो हम यहाँ पे कॉमर्स के बारे में रीड करते हैं. कॉमर्स इंक्लूड टू टाइप ऑफ एक्टिविटीज, नेमली ट्रेड एंड ऑक्सिलरीज टू ट्रेड. Trade is related to buying and selling of goods, and auxiliaries to trade means that services which support the
work of primary and secondary industry is include is covered into auxiliaries to trade. Auxiliaries, that means support to trade services. Is it clear? So commerce with two type which include hai. First one is trade and the second one is auxiliaries to trade. Trade is related to buying and selling of goods, not processing, only buying and selling of goods. What is the definition of trade? Buying and selling of goods is termed as trade. But there are a lot of activities that are required to facilitate the purchase and sale of goods. These are called services or auxiliaries to trade and include transport, banking, insurance, communication, advertisement, packaging and warehousing, etc. So, हम देख रहे हैं यहाँ पे ट्रेड की डेफिनेशन क्या है. बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स इज टर्म्ड एज ट्रेड, बट देयर आर लॉट ऑफ एक्टिविटीज रिक्वायर्ड टू फैसिलिटेट द परचेज एंड सेल ऑफ गुड्स आर कंसीडर्ड इनटू ऑक्सिलरीज टू ट्रेड. इज इट क्लियर? अब सिंपली जो हमें रीड करना है, कॉमर्स देयरफॉर इंक्लूड बोथ बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एज वेल एज ऑक्सिलरीज टू ट्रेड. इज इट क्लियर? Because commerce, sub part of commerce is trade and auxiliaries to trade. So basically trade related to buying and selling and auxiliaries to trade related to facilitate purchase and sale of goods and various services. So basically commerce ke andar kya hai? Ye dono cheez included hai, trade and auxiliaries to trade. Trade bhi include hai, auxiliaries to trade bhi include hai. इसके अंदर कॉमर्स के अंदर तो ये दोनों एक्टिविटीज किसका पार्ट है? कॉमर्स का पार्ट है. कॉमर्स प्रोवाइड द नेसेसरी लिंक बिटवीन प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर. आपको पता है प्रोड्यूसर कोई सी भी कंट्री में हो सकता है, कंज्यूमर कोई सी भी कंट्री में हो सकता है. प्रोड्यूसर से लेके कंज्यूमर तक गुड्स प्रोवाइड करने की जो सारी एक्टिविटीज है वो कॉमर्स के अंदर इंक्लूड होती है. सो दिस इज द final definition of commerce. All activities involving the removal of hindrances basically is related to the problem. So all activities involving the removal of hindrances in the process of exchange are included in the commerce. Thus the hindrances may be the respect of person, place, time, risk and finance, various type of risk. Is it clear? तो कॉमर्स क्या करता है? बेसिकली जो हमारे प्रोड्यूसर से कंज्यूमर के बीच में गुड्स पहुंचने के से जो भी बीच में हिंड्रेंसेस आती है उनको जो सॉल्व करने का काम है वो बेसिकली किसका है? कॉमर्स का है. इज इट क्लियर? अब यहाँ पे वेरियस हिंड्रेंसेस गिवन है. ये जो पैरा है ये अंडरलाइन पैरा है, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, केस स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से क्लास 11 के लिए भी इम्पोर्टेंट पैरा है एंड क्लास 12 के लिए भी इम्पोर्टेंट पैराग्राफ है. तो हम यहाँ पे देखेंगे कि किस तरीके से वेरियस एक्टिविटीज हमारे लिए हेल्पफुल है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने इस पैरा में जो लर्न किया है, जो यहाँ पे समझा है, वो क्या है? कॉमर्स and the two type of commerce, trade and auxiliaries to trade. Now student, we learn the various part of this definition. The hindrances of person, yadi hume suppose kijiye, the hindrances of person is removed by trade. That means yadi goods suppose kijiye एक प्लेस पे है और उसका कस्टमर दूसरी कंट्री में है, तो वो हम बात कर रहे हैं यदि पर्सन, द हिंड्रेंसेस ऑफ पर्सन इज रिमूव्ड बाय ट्रेड देयर बाय मेकिंग गुड्स अवेलेबल टू कंज्यूमर फ्रॉम द पोजेशन ऑन ओनरशिप प्रोड्यूसर्स. इज इट क्लियर? तो क्या कर रहा है जो ट्रेड है, बेसिकली क्या कर रहे हैं? गुड्स को क्या कर रहे हैं? एक गुड्स जो ट्रेड जो बेसिकली है वो क्या कर रहा है? ऑनरशिप ट्रांसफर करने का काम करता है. दैट मींस सपोज कीजिए पहले जो प्रोड्यूसर है वो उसका ओनर है, देन आफ्टर बाय ट्रेड वो ओनर क्या है? जो पर्सन जिसने उस गुड्स को परचेज किया है वो क्या बन गया है? ओनर बन गया है. तो बेसिकली जो हिंड्रेंसेस है
फर्स्ट हिंड्रेंसेस क्या है? हिंड्रेंसेस ऑफ पर्सन, हिंड्रेंसेस ऑफ पर्सन किसके द्वारा रिमूव की जाती है? इज रिमूव बाय ट्रेड. नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट, रिमूव द हिंड्रेंसेस ऑफ प्लेस. यदि सपोज कीजिए गुड्स एक जगह पे है और दूसरी जगह हमें पहुंचाना है, तो हम डेफिनेटली विद द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्ट ही हम उसको गुड्स को क्या कर सकते हैं, पहुंचा सकते हैं दूसरी जगह, हम उसको प्रोवाइड कर सकते हैं. तो सेकंड थिंग जो हम यहाँ पढ़ रहे हैं वो है ट्रांसपोर्ट. और ट्रांसपोर्ट किस टाइप की प्रॉब्लम को रिमूव करता है? ट्रांसपोर्ट रिमूव द हिंड्रेंसेस ऑफ प्लेस. पर्सन, जो पर्सन है उसकी हिंड्रेंसेस कौन रिमूव करता है? ट्रेड. और जो ट्रांसपोर्ट है, ट्रांसपोर्ट है उसकी हिंड्रेंसेस कौन रिमूव करता है? ट्रांसपोर्ट जो हिंड्रेंसेस रिमूव करता है वो है प्लेस से रिलेटेड. दैट मीन्स ट्रांसपोर्ट हेल्प्स इन प्रोवाइडिंग गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. इज इट क्लियर? नेक्स्ट है कि जो टाइम से रिलेटेड, टाइम वाली प्रॉब्लम है कि दैट मीन सपोज कीजिए कुछ हम बात करें क्रॉप्स की, वो एक सीजन में ग्रो होती है और एंटायर ईयर हमको प्रोवाइड होती है. कुछ हम बात करें चीजें वो पर्टिकुलर एक सीजन में बनती है, एक टाइम पे पीरियड पे बनती है, लेकिन वो हमें थ्रू आउट द ईयर प्रोवाइड होती है. तो टाइम से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व करता है, वो कौन सॉल्व करता है? वेयर हाउस. वेयर हाउस में क्या करते हैं, जस्ट हम जो गुड्स हैं उनको जब मैन्युफैक्चर होते हैं, जब हम वो ग्रो होते हैं, तो हम उसी टाइम पे उनको क्या कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं. एंड देन आफ्टर विद द हेल्प ऑफ वेयर हाउसिंग गुड्स आर प्रोवाइडेड एंटायर ईयर अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट. इज इट क्लियर? तो बेसिकली हम देख रहे हैं पर्सन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो ट्रेड रिमूव करता है, ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड जो भी, जो प्लेस से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो कौन रिमूव करता है? ट्रांसपोर्ट, विद द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. और जो टाइम से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो क्या करता है, वेयर हाउस के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, उसको रिमूव कर सकते हैं. तो यहाँ पे है स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग एक्टिविटीज रिमूव द हिंड्रेंसेज ऑफ टाइम बाय फैसिलिटेटिंग होल्डिंग ऑफ स्टॉक ऑफ गुड्स टू बी सोल्ड एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड. गुड्स हेल्ड इन स्टॉक एज वेल एज गुड्स इन कोर्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आर सब्जेक्ट ऑफ रिस्क. फर्स्ट ऑफ ऑल गुड्स हेल्ड इन स्टॉक. स्टॉक क्या है? बेसिकली ये आप कॉमर्स स्टूडेंट है तो स्टॉक का वर्ड मीन पता होना चाहिए. स्टॉक का मीनिंग होता है जो आपके पास में स्टोर है, जो आपके पास में, सपोज कीजिए आपने एक गुड्स बना रहे हैं, एक सपोज कीजिए इलेक्ट्रॉनिक आइटम बना रहे हैं, एलसीडी बना रहे हैं और एलसीडी मैन्युफैक्चर कर रहे हैं. आप सपोज कीजिए आपके पास में 40 एलसीडी पड़े हैं, किसी का फोन आ रहा है कि आपके पास कितने एलसीडी हैं या एलसीडी का कितना स्टॉक है. दैट मींस 40, दैट सिंपली मीनिंग है जो हमारे पास स्टॉक मींस जो हमारे पास अवेलेबल है उस पर्टिकुलर गुड्स, तो वो स्टॉक में कहलाएंगे. तो हमने यहाँ पे देखा गुड्स हेल्ड इन स्टॉक एज वेल एज गुड्स इन कोर्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आर सब्जेक्ट टू ए रिस्क of loss or damages due to the theft, fire, accident, etc. तो हम देख रहे हैं कि गुड्स एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, एक कंट्री से दूसरी जगह जा रहे हैं गुड्स, और हम देख रहे हैं बहुत सारी रिस्क है. शिप में हम गुड्स को सेंड कर रहे हैं, शिप हो सकता है सी में डूब जाए, चोरी हो जाए कोई भी चीज, सो वेरियस टाइप ऑफ रिस्क है. हमने जैसी कंडीशन में गुड्स को भेजा है वो वैसी कंडीशन में ना मिले, तो इस टाइप की जो भी रिस्क होती है तो वो हम उसको क्या कर सकते हैं, उस रिस्क से बच सकते हैं. किस टाइप के, किससे बच सकते हैं? विद द हेल्प ऑफ इंश्योरेंस. इज इट क्लियर? तो इंश्योरेंस बेसिकली क्या करता है हमारे लिए? इंश्योरेंस आगे जो रिस्क है उससे रिलेटेड हमको क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है. इज इट क्लियर? नेक्स्ट हम बात करें बैंकिंग एंड फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन. कैपिटल रिक्वायर्ड टू अंडरटेक द अबाउ एक्टिविटीज इज प्रोवाइडेड बाय बैंकिंग एंड फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशंस. इज इट क्लियर? नेक्स्ट है एडवर्टाइजिंग मेक इट पॉसिबल फॉर प्रोड्यूसर एंड ट्रेडर्स टू इन्फॉर्म कंज्यूमर अबाउट द गुड्स एंड सर्विसेज अवेलेबल इन द मार्केट.
तो बेसिकली हम देख रहे हैं कि एडवर्टाइजमेंट किस तरीके की प्रॉब्लम को रिमूव करता है। बेसिकली वो गुड्स एंड सर्विसेज जो हम प्रोवाइड करने वाले हैं तो उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन कंज्यूमर्स को प्रोवाइड करता है, क्योंकि कोई भी चीज यदि आप प्रोड्यूस कर रहे हैं या कोई भी न्यू थिंग लेके आ रहे हैं तो कंज्यूमर को ऐसा तो है नहीं कि घर बैठे बैठे उसके बारे में आइडिया हो जाएगा। डेफिनेटली जो प्रोड्यूसर है, जो कंपनी है, जो बिजनेस है, उनको उसके बारे में क्या करना पड़ेगा, प्रमोशन करना पड़ेगा, एडवर्टाइज करना पड़ेगा। दैट मीन्स लोगों को उसके बारे में अवेयर करना पड़ेगा एंड देन आफ्टर द पीपल परचेज योर गुड्स। इज इट क्लियर? तो बेसिकली हम देख रहे हैं कॉमर्स इज सेट टू कंसिस्ट ऑफ एक्टिविटीज ऑफ रिमूविंग द हिंड्रेंसेस ऑफ पर्सन, प्लेस, टाइम, रिस्क, फाइनेंस एंड इंफॉर्मेशन इन द प्रोसेस ऑफ एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। इज इट क्लियर? तो इस कंप्लीट पैराग्राफ में हमने जो लर्न किया है वो यहाँ पे हमने वेरियस टाइप की जो कॉमर्स एक्टिविटीज है, जो वेरियस हिंड्रेंसेस है, उनको रिमूव करती है, हमने उनके बारे में यहाँ पे रीड किया है। तो हम इसको एक बार शॉर्ट समराइज करते हैं। प्लेस से रिलेटेड जो हिंड्रेंसेस है वो कौन रिमूव करता है? ट्रेड। टाइम से रिलेटेड वेयर हाउस, सॉरी पर्सन से रिलेटेड कौन रिमूव करता है? ट्रेड रिमूव करता है। प्लेस से रिलेटेड कौन रिमूव करता है? ट्रांसपोर्टेशन रिमूव करता है हिंड्रेंसेस को। टाइम से रिलेटेड वेयर हाउस रिमूव करता है। रिस्क से रिलेटेड इंश्योरेंस रिमूव करता है हिंड्रेंसेस को। फाइनेंस से रिलेटेड बैंक बैंकिंग सर्विसेज रिमूव करते हैं। एंड इंफॉर्मेशन से रिलेटेड जो हिंड्रेंसेस है वो कौन रिमूव करता है? विद द हेल्प ऑफ एडवर्टाइजमेंट। तो बेसिकली स्टूडेंट इससे रिलेटेड शॉर्ट क्वेश्चंस भी क्रिएट हो जाते हैं कि विच टाइप ऑफ हिंड्रेंसेस रिमूव वाई विच वर। यह एक जनरल केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आ जाएगा। केस स्टडी बेसिकली रियल लाइफ सिचुएशन आपको गिवन होगी, एक पर्टिकुलर सिचुएशन गिवन होगी, एक पैरा गिवन होगा, उसके बारे उसको आपको रीड करना है और उस पैरा को रीड करके आपको जो बुक से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है उसको कनेक्ट करना है कि हाँ ये किसके बारे में इंडिकेट कर रहा है, ये हमारे बुक के कौन से कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। And then after you will explain this particular concept. Is it clear? तो ये केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। ये जैसे चैप्टर कंप्लीट होगा तो चैप्टर कंप्लीट होगा, जैसे जैसे हम एक्टिविटीज को जो से चैप्टर से रिलेटेड है उस क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे हम केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे। क्योंकि अब क्लास 11, 12 में आप देखेंगे कि जो आपका पेपर है वो जो उसमें क्वेश्चंस है ऑलमोस्ट 40-50% क्वेश्चंस है वो रियल लाइफ सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। आपको पर्टिकुलर क्वेश्चंस गिवन होते हैं, आपको कनेक्ट करना होता है कि बुक के कौन से कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है और देन आफ्टर आपको उसको क्या करना होता है, एक्सप्लेन करना होता है अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ क्वेश्चन। तो यहाँ पे हम उन क्वेश्चंस के बारे में भी हम रीड करेंगे। तो मैं बेसिकली जो बोलना चाह रही हूँ दैट मीन्स दिस पैरा इज कम्प्लीट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस। तो आप इसको रीड करेंगे और आपको पता होना चाहिए एग्जाम में के लिए कि प्लेस से रिलेटेड किसी पर्सन को प्रॉब्लम आ रही है कि गुजरात में है मैन्युफैक्चरिंग कंपनी और जो हरियाणा में उसका कस्टमर है, तो आप किस तरीके से पहुंचाओगे? तो विद द हेल्प ऑफ ट्रांसपोर्टेशन एंड ट्रांसपोर्टेशन रिमूव द हिंड्रेंसेस ऑफ प्लेस। तो बेसिकली आपको ये चीजें पता होनी चाहिए यहाँ पे। तो यहाँ पे ये वाला टॉपिक मेरा कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट हम जो रीड कर रहे हैं That is trade. किसके बारे में रीड करेंगे? ट्रेड के बारे में। तो बेसिकली ट्रेड क्या है हम उसके बारे में रीड करेंगे और वेरियस जो ट्रेड के टाइप्स है उनके बारे में भी हम इसके अंदर रीड करेंगे। तो हमने यहाँ पे देखा कॉमर्स इज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट। फर्स्ट वन इज ट्रेड एंड द सेकेंड वन इज ऑक्सिलरीज टू ट्रेड। वॉट इज ट्रेड? Trade is an essential part of commerce. It refers to sale, transport or exchange of goods. Simply meaning है commerce में कोई manufacturing नहीं होगी यहाँ पे,
सारी जो भी मैन्युफैक्चरिंग है वो किसके अंदर इंक्लूड होगी? इंडस्ट्री के अंदर. कॉमर्स बेसिकली गुड्स को कंज्यूमर तक पहुंचाएगा, एंड देन हम देखेंगे कि वेरियस एक्टिविटीज इन्वॉल्व हैं इसके अंदर जो बेसिकली गुड्स को कंज्यूमर तक पहुंचाने में हेल्पफुल जो एक्टिविटीज होती हैं, या वेरियस एक्टिविटीज जिनकी से प्रोडक्शन पॉसिबल है या वेरियस एक्टिविटीज पॉसिबल है तो उनको करने में हेल्पफुल होता है. तो ट्रेड की डेफिनेशन क्या है? इट रेफर्स टू सेल, ट्रांसफर और एक्सचेंज ऑफ गुड्स. कहाँ करेंगे हम ये सब एक्टिविटीज? फ्रॉम प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर. इट रेफर्स टू सेल, ट्रांसफर और एक्सचेंज ऑफ गुड्स. इट हेल्प्स इन मेकिंग द गुड्स प्रोड्यूस अवेलेबल टू द कंज्यूमर और यूजर्स. इज इट क्लियर? These days, goods are produced on a large scale and it is difficult for producer to themselves reach out to individual buyers for selling their products. Businessmen are engaged in trading activities to make the goods available to consumer in different markets. In the absence of trade, it would not be possible to undertake production activities on large scale. क्लियर? कि देखा कि हमने कि प्रोडक्शन यदि ट्रेड एक्टिविटी नहीं होगी तो एक प्रोड्यूसर के लिए पॉसिबल नहीं कि वो लार्ज स्केल में क्या कर सके, गुड्स को मैन्युफैक्चर कर सके. क्योंकि यदि ट्रेडिंग एक्टिविटीज ही नहीं होंगी कि दैट मीन्स हम गुड्स कहीं पे भी प्रोड्यूस कर रहे हैं, कोई सी भी लोकेशन पे पहुंचा सकते हैं, ये एक्टिविटी नहीं होगी तो कस्टमर के लिए क्या है, एक जो ट्रेडर है मैन्युफैक्चरर है तो उसके लिए पॉसिबल नहीं होगा कि वो गुड्स को क्या कर सके, लार्ज क्वांटिटी में प्रोड्यूस कर सके. तो ये बेसिकली ट्रेड हमारे लिए हेल्पफुल होता है. अब हम देख रहे हैं ट्रेड की जो टाइप है, ट्रेड में भी क्लासिफाइड इनटू टू ब्रॉड कैटेगरीज. ट्रेड इज डिवाइडेड इनटू फर्दर टू पार्ट. फर्स्ट वन इज इंटरनल ट्रेड एंड द सेकेंड वन इज एक्सटर्नल ट्रेड. जैसे नाम से क्लियर हो रहा है, इंटरनल ट्रेड इज रिलेटेड टू बेसिकली होम कंट्री एंड एक्सटर्नल ट्रेड इज रिलेटेड आउटसाइड द होम कंट्री. इंटरनल ट्रेड को हम इनसे भी बोल सकते हैं इंटरनल ट्रेड, डोमेस्टिक ट्रेड और होम ट्रेड. इज कंसर्न विद द बाइंग एंड सेलिंग एंड ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज विद इन द ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज ऑफ ए कंट्री. Is it clear, student? ये आपने already आप लोगों ने सबने इसको पढ़ रखा है 10th science में, 9th science वो sorry 10th SS में, 9th SS में. तो ये आपके लिए बहुत easy है भी लग रहा होगा आपको ये topic, और ये आपको साथ के साथ में इसको वापस learn भी करना है ताकि आपका जो भी आगे के इससे related concepts है वो आपके clear होते जाए. तो यहाँ पे हमने देखा था ट्रेड इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट, इंटरनल ट्रेड एंड एक्सटर्नल ट्रेड. इंटरनल ट्रेड इज, व्हाट इज इंटरनल ट्रेड? दैट मींस बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज विद इन द ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज ऑफ ए कंट्री. इज इट क्लियर? दिस मे बी फर्दर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट. जो इंटरनल ट्रेड है वो क्या किया गया, टू पार्ट में डिवाइड किया गया, होलसेल ट्रेड एंड द रिटेल ट्रेड. यू ऑल हैव ऑल Ready know the meaning of wholesale trade and retail trade. यदि हम goods को क्या करते हैं, bulk में purchase करते हैं manufacturer से, और हम उस goods को क्या करते हैं, retailer को sell कर देते हैं या फिर consumer को sell कर देते हैं, तो that is considered into wholesale trade. When goods are purchased and sold in comparatively smaller quantities for final consumption, it is referred to retail trade. When goods are purchased and sold in comparatively smaller quantities for final consumption, it is referred to retail trade. That means यदि कोई कस्टमर आ रहा है शॉप पे, बोल रहा है भैया वन पीस देना है स्टिच का, और वो कौन है, अल्टीमेटली कंज्यूमर है स्टिच का, दैट मीन्स वो उसको कंज्यूम करेगा, तो दैट इज रिटेल ट्रेड. क्योंकि हम उस गुड्स को क्या कर रहे हैं, हम स्मॉलर क्वांटिटी में सेल कर रहे हैं. यदि आप होलसेलर्स के पास देखेंगे तो बेसिकली वो लोग बोलते हैं कि नहीं हम इसके 100 पीस से कम नहीं दे सकते, ये तो वो क्या होता है, होलसेल ट्रेड होता है. नेक्स्ट हम बात करें एक्सटर्नल और फॉरेन ट्रेड की.
External or foreign trade consists of the exchange of goods and services between the persons or organization operating into two or more than two countries. It is clear. If goods are purchased from another country, suppose कीजिए हम इंडिया में हैं और हम suppose कीजिए कोई दूसरी कंट्री है यूएस से कहीं से भी गुड्स को परचेज कर रहे हैं तो इट इज इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट इफ वी आर सेल गुड्स टू अनोदर कंट्री इट इज कंसिडर्ड इन टू एक्सपोर्ट ट्रेड और नेक्स्ट इज इंटरपोर्ट ट्रेड दैट मीन्स वैन गुड्स आर इम्पोर्टेड फॉर एक्सपोर्ट टू अदर कंट्रीज इट इज कॉल्ड इंटरपोर्ट ट्रेड सपोज कीजिए हम नेपाल से कोई गुड्स परचेज कर रहे हैं नेपाल से गुड्स परचेज कर रहे हैं कौन सी कंट्री परचेज कर रही है इंडिया ठीक है और इंडिया उसको कंज्यूम नहीं करना उसको प्रॉफिट मार्जिन अर्न करना है और वो फिर फर्दर उसको क्या कर देगी किसी दूसरी कंट्री को सेल कर रही है तो दैट इज इंटरपोर्ट ट्रेड दैट मीन्स गुड्स को एक कंट्री से परचेज कर रहे हैं फॉर द पर्पज ऑफ फॉर द रिक्वायरमेंट ऑफ अनोदर कंट्री दैट इज कॉल्ड इंटरपोर्ट ट्रेड इज इट क्लियर तो हमने अभी तक जो स्टडी किया है यहाँ पे ट्रेड के बारे में अभी तक जो हमने इस टॉपिक में इस वीडियो में अभी तक हमने जो लर्न किया दैट इज मीनिंग ऑफ कॉमर्स एंड द टाइप ऑफ कॉमर्स trade and auxiliaries to trade and further we learn the various type of trade internal trade and external trade internal trade is divided into two part wholesale trade and retail trade and external trade is divided into three part import export and interport trade is it clear students auxiliaries to trade is our next topic and we will learn this topic in next video is it clear so student today's is your work is you prepare your notes and learn all the definition of this topic and you if you have any doubt then please ask me in online classes live stream classes Okay, students.